जल्दी जल्दी खाना खाओ, जल्दी जल्दी। आगे आओ, आगे आगे आओ, और आगे। आराम से खाओ, जल्दी जल्दी भागा था। ए मिट्टू काका, मिट्टू अभी कहाँ में बिड़ान है? सारा गिरा दिया था सारा। जल्दी मार। ये बात है, सुगिया सुगा दोनों मिलकर आते हैं सही। सुगिया काटे दौरी, सुगा का तो वो काटे दौरी है का मैंने हमारे मर्द पे काटा थी। ये वाकई बच्चा हो ना, ही ना था। कल क्या खाएगा? बाजरा। खान दे। दस मिनट है ना। बंद कर। ए झगड़ा मत करो, झगड़ा क्यों कर रहे हो? हेलो, हाँ नमस्ते नमस्ते। और हम भी आराम ठीक से है, खाना अपना खाओ, बताओ। आराम से। बस यही खाना वाना खाए हैं अभी। हाँ खाना हो गया, आप लोग नहीं खाए अभी? नहीं, हम बना भी लिए, खा भी लिए। आलू का पराठा और चाय। अब जा रहे हैं सोने। और जानवी कैसी है? जानवी के पापा, जानवी की मम्मी? बढ़िया, अच्छी बात है। और वही अप्रैल में होगा। हाँ 3-4 महीने है अभी, देखो। फिर आऊँगी। अभी तो टाइम नहीं है उसका। ना फिर चले जाएंगे ना, 1 महीने के लिए आऊँगी। फिर स्कूल जैसे चालू होगा फिर आ जाऊँगी। और निधि मानसी मामा के यहाँ आई है दोनों। हाँ हम ही दोनों ओए लोग लड़ाई क्यों कर रहे हैं? हम ही दोनों लोग इधर है। ओए देख, लड़ाई कर लिया।
वीडियो कॉलिंग करो। हाँ भाग गई। हाँ, निधि के पापा और हम हैं यहाँ पे। भाग गई, भाग गई, वो भी भाग गए। बंद करना। हाँ मिलाओ, आजा आजा आजा। मिलाओ। सब भाग गए।